आज तक मेरी कोई गर्दन मूव नहीं कर पाया है। मुझे एक अच्छा चैलेंज पसंद है ना? इसे मुझ पर पूरा विश्वास है। बहुत टाइट है यहाँ। ओह ये क्या बात है, इसे मैं मूव नहीं कर पाया 18 महीनों से। 18 महीने? अब इस तरफ तो कोई दर्द नहीं है ना? नहीं, बहुत अच्छा लग रहा है। ओके, ये वाली बुरी साइड लगती है ना? तो चलो यहाँ पर एक और बार करते हैं। अच्छा ठीक है, हमें उस साइड पर काफी काम करना है, इसमें तुम्हें मजा आने वाला है। तुम बस अपना जादू चलो। लंबी सांस अंदर लो और छोड़ो। मुझे इससे प्यार ही हो गया यार। तुमने वो सुना? कितना अच्छा था। नीचे कहाँ तक महसूस हुआ? नीचे पैरों तक। बिल्कुल पूरी नीचे तक ना? अब हम तुम्हारी बैक पे काम करते हैं। रिलैक्स हो जाओ। मेरे लिए थोड़ा सा ऊपर देखना जरा। बहुत अच्छे, ये कमाल था। क्या बात है। लो ये भी हो गया। कैसा लगा तुम्हें? गर्दन कैसी है अब? मजेदार। ये भी स्टेप 1 था, हमें इसमें और काम करना होगा। मैं यहाँ पर रेगुलरली आने वाला हूँ।